A very, very gracious welcome to the enlightened youth of this country. मैं अनम अहमद from the platform of Pencil Box Education आप सभी का स्वागत करती हूँ The Hindu Newspaper Analysis में. आज 22nd September 2018. So what are we waiting for? Here we go. So I have this brief little information about who I am, where do I come from, मैं कहाँ को आती हूँ, कहाँ को जाती हूँ. So you can like give it a check. That this will remain the pattern of our discussion, starting with an amazing, inspiring quote and ending on a map practice question. So I have to like share a quote, share an incident, share something from the past. Since I had this very auspicious event yesterday and I was not able to deliver the newspaper, and I'm really sorry for that. I would have delivered. It's not that ki ye sari cheeze hame rok sakti hain apne ek maksad se and all of that, but I was not available, so I was not able to make the video. Plus, while going through the yesterday's paper, I hadn't really found it that appealing, so I thought of providing you the PDF and all of that. So usme articles bhi the compelling nahi the, appealing nahi the. I had like you know, tough choices between articles because they were not up to the level. So yesterday the newspaper was really light and I mean baseless and useless, so I thought that okay, let's just, you know, keep one day light, and it's always better that you revise whenever such a break is given. So yahan par mujhe baat karni hai kuch collective history ke bare mein. Since yesterday was 10th Muharram, and this is a gazetted holiday in India, and it is a very auspicious day in the history of Islam, and it is the saddest day as well in the history of Islam. And this has been really appreciated by Shia community worldwide. Since Islam is like, isme do sect hote hain, ek hote hain Sunni aur ek hote hain Shia. So for Shia community, this holds like utmost importance. So it is a sad day and not a happy day. Whenever a festival is like you know, in news very much, the people like tend to comprehend that it is a always a happy moment and all of that, but no, it was a sad day. So I was really surprised too when I had posted that announcement Instagram pe ya Facebook pe, maine post kiya tha ki aaj Hindu paper nahi aa payega because of this occasion and I'm also not available. So I had people messaging me in my Instagram and Facebook that it is like happy Muharram and all of that. But no, I had also talked about in that announcement the battle of Karbala, that we have to learn the importance of truth, and we also have to learn how to, you know, battle or tackle terrorism as a whole. So whenever such things are there and you lack the knowledge, always it's better that you google. Since you are an aspirant, main aapke liye bata rahi hu, ek curious mindset hona bahut hi zaruri hai, and this test me ki compel kara mujhe batane ke liye ki you if you do not really know ki kya iska background hai, kya iska importance hai, then it's always better that you do Wikipedia. It's not solely restricted to this incident, but generally normally bhi agar aap kisi information ke bare mein, is kisi incident ke bare mein information lack karte, it's always advisable that you go through Wikipedia and Google it, and it's always better. So yahan par Mahatma Gandhi ka ek quote hai that I learned from Imam Hussein how to achieve victory while being oppressed. So the whole practice of satyagraha, the whole practice of non-violence, the whole practice of civil disobedience and all of that was actually kahin na kahin learned from the battle of Karbala, jo ki fought kari gayi thi in around 680 AD mein. 10th October 680 AD का वो ज़माना था जहाँ पर ये बैटल, बहुत ऑस्पिशियस बैटल लड़ी गई थी दो लोगों के बीच में, दो आर्मीज़ के बीच में. एक तो थी 70 to 72 लोगों की आर्मी विच वॉज हेडेड बाय इमाम हुसैन, एंड an army which was headed by Yazid I, who was the ruler of the Umayyad dynasty of that time. Since this holds importance for your world history as well, ye world history ka ek important part ho sakta hai kyunki yahan se hame Shia aur Sunni community ka evolve pata chalta hai and unki ideological differences pata chalte hain, jiski wajah se aap Iran aur Saudi Arab ke beech mein aaj ki sthiti mein kya problem hai ye aap samajh payenge. To it's always better that you have some investigation done with respect to Ottoman Empire, Umayyad dynasty, or your Battle of Karbala. So yeah, so we had the army of around like 10,000 to 20,000 headed by Yazid, and he was the wrongful leader, ya fir keh sakte wrongful head of the
उमय्यद डायनेस्टी, क्योंकि इमाम हुसैन का क्या रिलेशन सी, प्रॉफिट मोहम्मद वॉज रिस्पॉन्सिबल फॉर स्प्रेडिंग द वर्ड ऑफ इस्लाम इन मिडिल ईस्ट. इस्लाम के फाउंडर ही आप समझ लीजिए प्रॉफिट मोहम्मद थे. तो इनके दामाद थे हज़रत अली और उनके दो सन्स थे इमाम हसन एंड इमाम हुसैन. हुसैन वॉज रिस्पॉन्सिबल टू फाइट द बैटल ऑफ करबला अगेंस्ट यजीद वन. अब यजीद वन का क्या स्टोरी था, ही वॉज अ वेरी रॉन्गफुल लीडर, बहुत ही ऑप्रेसिंग लीडर था, अपने आप को खुदा मानता था, काफ़ी सिनिकल इंसान था, काफ़ी स्किज़ोफ्रेनिक इंसान था, ही वॉज वेरी पैरानॉइड, एक बहुत ही बुरा लीडर, एक बहुत ही बुरा इंसान. औरतों की तस्करी करना, बच्चों पर जुल्म करना, इकॉनमी में यू नो करप्ट प्रैक्टिस वगैरह इंगेज करना, एंड ऑल सॉर्ट ऑफ दैट, जितनी बुराइयाँ आप सोच सकती है एक इंसान में हो सकती है वो थी यजीद वन में. एंड वो एक सक्सेसर होना भी नहीं, मतलब इसको होना भी नहीं था, ये ना विद करप्ट प्रैक्टिसेस एंड मींस ये सक्सेसर हो गए थे. इमाम हुसैन के एल्डर ब्रदर इमाम हसन और जो है आप समझ लीजिए माविया, जो कि फादर थे यजीद के, माविया के बीच में एक ट्रीटी हुई थी कि आफ्टर द डेथ ऑफ माविया, जो कि किंग थे उमय्यद डायनेस्टी के, तो उनके बाद उनका बेटा सक्सेसर नहीं बनेगा, हम वहाँ पर एक इलेक्शन करवाएंगे और इलेक्शन के तरीके का जो भी रिजल्ट आएगा, चाहे वो इमाम हुसैन को लोग चुने या यजीद को चुने, तो वो आप यू नो जनता पे छोड़ दीजिए. बट यजीद वॉज लाइक वेरी फियरफुल कि यू नो इमाम हुसैन के ज़्यादा फॉलोअर्स हैं तो वो ज़्यादा यू नो मेजोरिटी से इलेक्ट होकर आ जाएंगे. तो ऑल सॉर्ट ऑफ दैट, तो ही डिक्लेयर्ड हिमसेल्फ as the leader of Umayyad dynasty and he was a very wrongful leader. Even people were not happy with his election and you know zabardasti power mein aa gaya tha. So Imam Hussain knew that he is going to die because he was not that rich, he was not that developed. Sirf 70 to 72 ki army thi inke paas, not even ki army mein bahut zyada you know kafi developed log the, inke khud ke hi ghar wale the. Even his 6 month old son tha inke sath. So he knew that he is about to die, he knew that ki Yazid ki fauj inko utha karke you know छोड़ेगी नहीं, एंड ऑल ऑफ दैट. तो बैटल ऑफ करबला वॉज फॉट इन द सिटी ऑफ करबला विच इज़ देयर इन इराक. सो ही वॉज ब्रूटली मर्डर्ड, ही वॉज ब्रूटली किल्ड, एंड आफ्टर किलिंग इमाम हुसैन यजीद वॉज नॉट एबल टू रूल हिज ओन पीपल, क्योंकि लोगों ने उसे ही अबैंडन कर दिया कि तुमने इतने अच्छे लीडर को, हमारे आका को तुमने मार गिराया, एंड ऑल सॉर्ट ऑफ दैट. तो वो यू नो बैटल जीत कर भी नहीं जीत पाया लोगों को, और वो एक जो यू नो ही वॉज नॉट एबल टू एक्चुअली डिक्लेयर एज अ सक्सेसर, एंड देन लेटर इन लाइफ हिज फैमिली also abandoned him. But that's what Mahatma Gandhi is like telling us, ki you have to really learn ki Imam Hussain ne you know not actually complying to the authority and kitne you know intelligent way mein usko pura handle kara, and even if he lost in the battle, he was killed in the battle, he was oppressed, highly oppressed, matlab काफ़ी ज़्यादा लेवल का ऑपरेशन उनको फेस करना पड़ा. यजीद आर्मियों की धमकियाँ दी जाती थी, उनका खाना पानी बंद कर दिया जाता था उनके विलेज में जहाँ पर वो रहते थे, कि वो कहीं ना कहीं से कंप्लाई कर जाएं यजीद के सक्सेशन को, बट वो कंप्लाई नहीं कर पा रहे थे. तो कितना जुल्म सहन करने के बावजूद भी ही लाइक ही वॉज नॉट साइलेंट, ही न्यू दैट ही डाई इन द बैटल ऑफ करबला, बट देन वॉर हार कर भी, मर कर भी, शहीद होकर भी ही बिकेम द अमर, एंड यजीद जीत कर भी जीत नहीं पाए लोगों को. तो दैट्स वाई गुड डीड्स, गुड पर्सनैलिटी, गुड इंटेंशंस, इतने महानता का कहीं ना कहीं यू नो फल ऐसा ही होता है, अब आप समझ लीजिए. सो दिस इज हाउ यू गोइंग टू सब्सक्राइब टू आवर चैनल एंड हिट दैट बेल आइकन सो दैट यू नेवर मिस एन अपडेट फ्रॉम पेंसिल बॉक्स एजुकेशन. और ये है फेसबुक पेज जो कि मैंने आपके लिए बनाया है, जहाँ पर मैं ये सारी अनाउंसमेंट्स भी देती रहती हूँ रिगार्डिंग कब आएगा पेपर, कब नहीं आएगा, कोई टेक्निकल फॉल्ट है, किसी भी तरीके का कम्युनिकेशन मुझे आपके साथ करना है तो मैं फेसबुक पेज यूज़ करूँगी, प्लस ये टेलीग्राम ग्रुप मैं यूज़ करूँगी जहाँ पर मैं PDF वगैरह प्रोवाइड कर सकती हूँ आपकी डे टू डे डिस्कशन की, प्लस एक कंबाइंड PDF पूरे मंथ की भी मैं प्रोवाइड करूँगी. लॉट ऑफ थिंग्स आर एक्चुअली गोइंग टू हैपन इन सम डेज, आई एम प्लानिंग अ लॉट ऑफ वीडियोज, मोर कंटेंट, सो जस्ट स्टे ट्यून्ड. थोड़ा सा मेरा साथ दीजिए, थोड़ा सा मुझे यू नो मेरे साथ सहयोग करिए, एंड थोड़ा सा कोऑपरेट करिए, एंड आई श्योरली ब्रिंग इन मोर कंटेंट फॉर यू. सो या that's what it is. So let us see what couple of editorials we have for us today. The first one talks about diversity in unity. Yahan pe university and diversity to suna tha, but diversity in unity matlab yahan pe bahut sare alliances ki baat ho rahi hai ki mega election 2019 mein aa raha hai, to BJP versus congress ke sath kaun allies aayenge, ye sari baatein. To hamare UPSC point of view ke liye ye bhi article bahut politically motivated hai, hame isse seekhne ki koi important news nahi hai. Yahan par baat ho rahi hai role of US and
and NATO forces in Afghanistan civil war, so we'll be focusing few points out of it. Aur yahan par flip flop ki baat ho rahi hai, yahan par New Delhi aur Islamabad ke beech mein talks hone wali thi jo ki cancel kar di gayi hai. New York talks ke jo bahut hi famous New York talks hone wali thi jo ki cancel ho gayi hai. Hali mein bahut sare terrorist activities jo ki Kashmir mein dekhi gayi and jis pe ilzam obviously Pakistan pe lagaya ja raha hai, to uske background mein ye hua ki talks and terrorism cannot go together. हमेशा ये tagline रहती है दोनों parties के side से कि talks and terrorism cannot go together. तो पहले आप terrorism खत्म करें तभी हम talks करेंगे, और terrorism खत्म हो नहीं रहा इसलिए talks ही खत्म हो गई है. So that's what it is. तो आज है Saturday, Saturday ground zero आता है, एक type की case study आती है. तो case study में आज है कुछ type के pesticides और उनका involvement in the agricultural sector of our country. तो we'll be focusing few points out of that as well. तो चलिए शुभारंभ करते हैं अपने इस खूबसूरत दिन की शुरुआत का अच्छे अच्छे मौसम के साथ. और यहाँ पर पहला आर्टिकल है हमारा द कैंसल्ड टॉक्स. तो जम्मू एंड कश्मीर में जैसे कि मैंने आपको बताया कि पाकिस्तान बेस्ड टेररिस्ट अटैक्स पाए गए और उन अटैकर्स ने वहाँ की लोकल पुलिस को अटैक करा. कश्मीर में कितनी सारी लोकल पुलिसेज हैं यू हैव लाइक नो आइडिया. एक तो होगी CRPF, एक होगी इंडियन आर्मी, एक होगी जम्मू एंड कश्मीर लोकल पुलिस, और एक जो है और भी कपल ऑफ पुलिस एजेंसीज हैं वहाँ पर स्टेट के तहत, सेंट्रल के तहत. तो कम से कम आप समझ लीजिए 5 से 6 तो सिर्फ पुलिस ऑर्गेनाइजेशन है जो वहाँ पर अप्लाई करती हैं. अलग अलग एरिया में अलग अलग इनका रोल है. तो उनमें से उठा उठा के ये टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस जो कि बॉर्डर क्रॉस करके पाकिस्तान से कश्मीर आते हैं और फिर वो ऐसे इंसर्जेंसी एक्टिविटीज़ को अंजाम देते हैं, हमारे खुद के पुलिस ऑफिसर्स और पर्सनल को उठाकर मार देते हैं एंड ऑल ऑफ दैट. तो यहाँ पर वही हमने हमेशा एडवोकेट करा है कि देखिए टॉक्स एंड टेररिज्म कैन नॉट गो टुगेदर. टॉक्स एंड टेररिज्म कैनॉट गो टुगेदर. तो आपको जो है टेररिज्म कम करना पड़ेगा टॉक्स को इनिशिएट करने के लिए. तो यहाँ पर डोमिनेंट इश्यूज लाइक क्या है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, तो इट इज़ लाइक क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म का बहुत ही बड़ा, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया कि कश्मीर इशू की वजह से कि कश्मीर आखिरकार किसका है, तो उसकी वजह से क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म का हमेशा अंजाम रहता है एंड उस पूरे एरिया में जो है इंस्टेबिलिटी रहती है. सो आई मीन चाहे वो सर्जिकल स्ट्राइक्स जैसी चीज़ हो कि इंडियन आर्मी को वहाँ के लोगों ने मार दिया, वहाँ के लोगों को इंडियन आर्मी ने मार दिया एंड ऑल सॉर्ट ऑफ दैट. तो वन बेल्ट वन रोड इनिशिएटिव एंड चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के ऊपर भी विवाद रहता है हमेशा, क्योंकि वन बेल्ट वन रोड इनिशिएटिव का जो पार्ट है वो है चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, जो कि हमारे डिस्प्यूटेड एरिया से होता हुआ जा रहा है, दैट इज़ पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर. तो ये रहा कश्मीर. तो यहाँ पर ये वाला रीजन जो है नॉर्थ वेस्ट रीजन जो कि पाकिस्तान ने हथियाया हुआ है, तो यहाँ से ये रहा पोर्ट ग्वादर. तो यहाँ से होता हुआ ये ऐसे करके काशगर एक डिस्ट्रिक्ट है चाइना में, वहाँ पर ये रोड जाती है. तो ये हमारे पाकिस्तान ऑक्यूपाइड टेरिटरी से जा रही है, हमारी डिस्प्यूटेड टेरिटरी से जा रही है, जिसको लेकर हमें बहुत आपत्ति है. ठीक है, आप है चाइना, आप है पाकिस्तान, आप लोग को दोस्ती करनी है, आप लोग को रोड बनानी है, आप लोग को ट्रेड एंड कॉमर्स करना है, तो आप अपनी टेरिटरी में करिए ना. हमारी डिस्प्यूटेड टेरिटरी जिससे हमारा विवाद चल रहा है सालों साल से, 70-80 साल हो गए इंडिपेंडेंस को एंड तब से हमारा ये जो मुद्दा चल रहा है विवाद का, उससे एक इंटरनेशनल हाईवे आपको लेकर के जा रहे हैं विच इज़ नॉट एट ऑल अप्रिशिएटेड. पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर का पूरा क्योंकि ऑफकोर्स हमारा क्लेम है कि कश्मीर हमारा है, पाकिस्तान का क्लेम है कि हमारा है. तो ये पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर तो विद फोर्सफुल आर्मी इंसर्जेंसी की वजह से उन्होंने जो है एरिया हथियाया हुआ है. और यहाँ पर सार्क की जो समिट्स हैं वो टॉक्स हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा डिलेड हैं. 2014 से जो है सार्क की कोई भी एक फ्रूटफुल समिट हो नहीं पाई है, जिसका भी बैकग्राउंड कहा जाता है कि एक बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम हो सकता है फर्दर. क्योंकि देखिए आप जो भी इश्यूज़ है बिना बात करें उस इशू का कोई हल नहीं निकल पाएगा. और सार्क जैसा प्लेटफॉर्म को हमें जो यू नो काफ़ी अच्छे से यूटिलाइज़ करना चाहिए, जिसको हम यूटिलाइज़ नहीं कर पा रहे हैं, तो दैट इज़ वन सच डिसएडवांटेज इन द एंटायर रिलेशनशिप. पाकिस्तान और चाइना का जो इंक्रीज्ड इन्वॉल्वमेंट है उससे भी हमें थोड़ी आपत्ति है, क्योंकि चाइना से हमारे खुद के बॉर्डर इशूज़ है, चाहे वो अक्साई चिन का पार्ट हो, जैसे कि ये नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट जो कि चाइना ने जो है एनेक्स किया हुआ है उसको हम अक्साई चिन पार्ट कहते हैं. तो उससे भी उसकी वजह से भी हमारे चाइना के बीच में और भी इश्यूज है रिगार्डिंग ब्रह्मपुत्र रिवर एंड ऑल सॉर्ट ऑफ दैट. तो उससे चाइना का पाकिस्तान में इतना इन्वॉल्वमेंट है, पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट कर रहा है चाइना, तो चाइना और पाकिस्तान के इस इंक्रीज रिलेशनशिप की वजह से, चाहे वो पोर्ट ग्वादर हो, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर हो, या फिर इस टाइप की यू नो काफ़ी ज़्यादा
increased insurgency activities ho, to yeah, we do have problem with that as well. Nuclear test is one such problem ki nuclear weapon abhi tak Pakistan ne bhi apna koi nuclear technology wagera declare nahi kara hai, humne bhi apna you know secrecy maintain kara hua hai, to ye bhi ek anumaan lagaya jata hai ki in near future agar ye relationships aise deteriorated rahe to kya hum anumaan laga sakte hain, hum predict kar sakte hain ki maybe in near future we'll be like possibly having a nuclear war with I mean we and Pakistan will engage in nuclear war aur jiska anjaam ye hoga ki bahut sare log apni jaan se haath dho baithenge. So that's what it is ki dekhiye hamara padosi nation hai, hamare padosi country hai, hame us relationship acha rakhna chahiye, na ki hum jo hai pure ke pura inclined ho jaye baaki sare nations se jisme hum hamesha bahut zyada interested rehte hain. So we have to devise our foreign policies according to that. I mean Nepal hai ya Pakistan hai, inse jinse hamara relationship abhi itne acche level pe nahi chal raha, to we really have to keep a tap on that. Seeking a managed exit, यहाँ पर बात हो रही है exit की, USA और NATO forces का exit. NATO countries कौन कौन सी होगी? West European countries ज़्यादातर and United States of America. तो ये NATO forces और United States of America की forces, I mean NATO में से specifically UK, तो ये प्रेजेंट हैं अफगानिस्तान में. अफगानिस्तान के प्रेसिडेंट और वहाँ के गवर्नमेंट को हेल्प कर रही हैं कि वो अपना रूल एस्टैब्लिश कर पाए अगेंस्ट अ लॉट ऑफ एक्सट्रीमिस्ट इंसर्जेंट्स एंड टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस जो कि उस कंट्री को, उस कंट्री में जो है काफ़ी सारे एरियाज़ को हत्या करके वहाँ पर रूल कर रहे हैं. कैन यू इमेजिन अ कंट्री विच हैज़ बिन एडमिनिस्टर्ड रूल्ड बाय अ टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन लाइक तालिबान और ISIS और अलकायदा. So these organizations are actually ruling parts of Afghanistan. तो इसी पूरे background में the president wants कि अब उस उन सारे गुट से, उन सारी organizations से अब हमारी country को immunity मिल जानी चाहिए, freedom मिल जानी चाहिए, and also US and UK को अपनी armies जो you know withdraw कर लेनी चाहिए उस पूरे area से, because this has increased hostilities. क्योंकि वहाँ के लोगों को लगता है कि मतलब foreign involvement बहुत ज़्यादा हो रहा है. तो ये सारे जो पूरा का पूरा concept of xenophobia है कि मतलब यू आर वेरी मच स्केप्टिकल या फिर शक्की निगाहों से आप किसी फॉरेन इन्वॉल्वमेंट को देख रहे हैं अपनी कंट्री में, तो वो सारी फीलिंग्स भी है. तो अब अफगानिस्तान रियली वांट्स अ पैराडाइम शिफ्ट. इट रियली वांट्स कि यू नो कुछ हम एग्जैक्टली हैव सम अप्रोच का कुछ हम शिफ्ट कर पाएँ, मतलब एक शिफ्ट इन द अप्रोच वी कैन हैव. एंड अफगानिस्तान लेड, अफगानिस्तान ओन्ड एंड अफगानिस्तान कंट्रोल्ड पीस एंड रिकनसाइलेशन प्रोसेस को हम हमेशा एडवोकेट करते हैं, एंड इवन अफगानिस्तान वॉन्ट्स टू एडवोकेट दैट. तालिबान लीडरशिप एंड हक्कानी नेटवर्क, इट इज़ ऑल्सो एन ऑर्गेनाइजेशन जिसके लीडर की अभी मरने की खबर सुनी थी हमने कुछ दिन पहले. मैंने आर्टिकल कवर करा था कि हक्कानी नेटवर्क के जो आका हैं, उनके जो लीडर हैं, वो एक प्रोलॉन्ग्ड इलनेस का शिकार थे जिनकी जो है अभी मृत्यु हो गई है. काबुल में एक हॉस्पिटल में उनकी डेथ हो गई थी आफ्टर बैटलिंग दैट डेडली डिजीज ही वॉज हैविंग. ऑफकोर्स दिस वॉज लाइक द सेलिब्रेटरी न्यूज़ फॉर आई मीन मेजोरिटी ऑफ द पीपल कि इतने बड़े टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन का लीडर ही नहीं रहा, तो मे बी उस ऑर्गेनाइजेशन को अब यू नो हम एक वीकेंड लेवल पर देखेंगे. तो ये सारे जो यू नो यही सारे जो इशूज़ हैं, यू एस एंड नैटो फोर्सेज जो कि अफगानिस्तान की गवर्नमेंट को सपोर्ट कर रही है, अब ये एक आई मीन नोवल काम होना चाहिए. बट देन आज के डेट में इस मूव को क्रिटिसाइज ही करा जाता है कि देखिए वहाँ का जैसे हमारा और पाकिस्तान का जो रिलेशनशिप है काफ़ी बुरा है जैसा भी है, बट ना हमने और पाकिस्तान वैसे इन्वॉल्व कर भी ले तो क्या हुआ, लेकिन हमने उसकी इजाज़त नहीं दी कि दूसरी कंट्रीज़ को हम उस टॉक्स में इन्वाइट करें. जैसे मेरे और पाकिस्तान के बीच में टॉक्स होनी है तो मैं ज़बरदस्ती इन्वाइट कर लूँ रशिया को या चाइना को कि तुम भी अपनी आर्मीज़ लेकर आ जाओ, USO को बोल दूँ तुम भी अपनी आर्मीज़ लेकर आ जाओ, एंड लेट अस जस्ट कीप ऑन यू नो गेटिंग. अब जैसे आप समझ लीजिए बहुत ही लाइक नॉर्मल एग्जांपल है कि आपके और आपके जो है हस्बैंड में या वाइफ में झगड़ा हो गया, तो इट इज़ ऑलवेज एडवाइजेबल दैट यू गाइस टेक गाइडेंस, टेक सलाह मशवरा फ्रॉम पीपल, बट कॉर्डली इन्वाइटिंग दैम ओवर कि नहीं तो हमारे घर ही में आके एक महीना रह जाओ और हमारे बीच की लड़ाई सॉल्व कराओ. तो आई एम सॉरी, जो आप थर्ड पार्टीज़ को आप बुलाएंगे वो आप दोनों में से किसी का साथ ले लेगा, मे बी द थर्ड पार्टी विल नॉट स्टे न्यूट्रल. आई एम टेलिंग यू वो न्यूट्रल तरीके से डिसीजन मेकिंग नहीं करेंगे, मे बी वो कुछ लोग हस्बैंड का साइड ले लेंगे, कुछ लोग वाइफ का साइड ले लेंगे, और वो उस पूरी सिचुएशन को और कॉम्प्लेक्स बना देंगे. हमें क्या करना है, अगर हमें किसी दो पार्टी के बीच में समझौता कराना है तो द थर्ड पार्टी हैज़ टू स्टे न्यूट्रल, जो कि हम नहीं
देख पाए हैं अभी तक. यूएसए एंड रशिया एंड चाइना एंड ईरान जितने भी कंट्रीज हैं ऐसे सारे कंट्रीज में इन्वॉल्व हुई हैं, जैसे कि सीरिया की वॉर देख लीजिए, यमन की वॉर देख लीजिए, लेबनन, जॉर्डन, या फिर इसराइल, पैलेस्तीन, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इराक, कोई कंट्री का एग्जाम्पल ले लीजिए, वेन एवर अ थर्ड पार्टी वॉज इन्वॉल्व तो वो न्यूट्रल नहीं रह पाई है. और वो जबकि न्यूट्रल नहीं रह पाई है, उसने किसी का साइड ले लिया है और उस पूरे सिचुएशन को कॉम्प्लेक्स कर दिया है, तो उनका इन्वॉल्वमेंट बेनिफिशियल होने के बजाय वो और ज़्यादा हजार्डस और ज़्यादा नेगेटिव हो गया. तो दैट्स हाउ यूएसए और नाटो के फोर्सेस एक अच्छा काम और एक अच्छा मैसेज पोर्ट्रे करने के बजाय सिचुएशन और वर्स करते हुए नजर आ रहे हैं. तो दैट्स हाउ दे हैव, आई मीन यूएसए रिसेंटली हैड ऑल्सो प्लेस्ड पाकिस्तान इन द स्टेट स्पॉन्सर्स ऑफ टेररिज्म, और पाकिस्तान को यूएसए ने पॉकेट मनी भी देना बंद कर दिया था, क्योंकि बहुत बड़ा एलिगेशन लगाया था प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने अराउंड द न्यू ईयर टाइम. आई स्टिल रिमेंबर दैट आर्टिकल आई वॉज रीडिंग. 2017 के दिसंबर की बात है कि न्यू ईयर के टाइम पे एक अच्छा मैसेज देने के बजाय ट्वीट करा गया था डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा कि हम ऑफिशियली यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका फॉरेन एड बंद करती है पाकिस्तान को, और उसको जो है मोस्ट फेवर्ड नेशन के टैग से भी हटाती है, और उसको जो है टेररिज्म के वॉच लिस्ट में भी डालती है कि ये लोग टेररिज्म स्पॉन्सर करें. तो यहाँ पर यूएसए का क्लेम ये था कि देखो हम तुम्हें पैसा दे रहे हैं अब तुम्हारी कंट्री डेवलप कराने के लिए, और तुम वो पैसा यूज़ करके अपने आर्मीज़ और अपने टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को ट्रेन कर रहे हो ताकि वो जाके अफगानिस्तान में हमारे ही आर्मी ऑफिसर्स को मार दे. दैट इज़ यूएसए आर्मी डिप्लॉयड इन अफगानिस्तान. तो ये कहाँ की समझदारी हुई? इनडायरेक्टली हम तुम्हें पैसा दे रहे हैं हमारे ही लोगों को मारने के लिए इन अफगानिस्तान, तो ये शिट हम बर्दाश्त नहीं करेंगे, ये पूरा का पूरा प्रोसेस हम बर्दाश्त नहीं करेंगे. दैट्स वाई वी विल कैंसल ऑल द फॉरेन एड दैट वी आर अबाउट टू गिव टू यू फ्रॉम नाउ ऑन. और 2018 से पाकिस्तान को कोई भी टाइप का हेल्प ऑफ फॉरेन एड यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से नहीं मिला है, जबकि कोल्ड वॉर एरा से आप देख सकते हैं यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका एक चड्डी यार रहा है पाकिस्तान. पाकिस्तान हैज़ बीन दैट लॉन्ग स्टैंडिंग फ्रेंड ऑफ यूएसए, एंड नाउ दैट द रिलेशनशिप हैज़ बीन डेटियरेटेड, काफ़ी ख़राब हो चुका है, बिकॉज पाकिस्तान को काफ़ी लोग क्रिटिसाइज़ करते हैं कि तुम अपनी टेरिटरी जो नॉर्दर्न पार्ट ऑफ पाकिस्तान है वो यूज़ कर रहे हो टू ट्रेन अ लॉट ऑफ इंसर्जेंट्स, उनको अलाउ कर रहे हो कि वो ट्रेन हो वहाँ पर, आधा वो अग्रेशन इंडिया में फैलाएं और आधा अग्रेशन वो अफगानिस्तान में फैलाए और वहाँ के बहुत सारे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस को सपोर्ट करे ताकि वहाँ की गवर्नमेंट डिस्टेबलाइज हो जाए और इस पूरे एरिया में टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन का आप समझ लीजिए रूल हो. तो आईएसआईएस का भी हमने देखा हाल ही में अटैक्स बहुत ज़्यादा हुए, यू नो ISIS ग्रुप हैज़ बिन लाइक ट्राइंग टू क्रिएट अ ग्राउंड इन अफगानिस्तान, क्योंकि अब वो अपरूट हो चुके हैं इराक से. इराक को ISIS फ्री कंट्री कह दिया गया है, सीरिया से भी ऑलमोस्ट वो बैटल हार चुके हैं, तो अब वो ऐसी जगहें ढूंढ रहे, जैसे यमन में, यमन और सऊदी अरब के बीच में काफ़ी टाइम से वॉर चल रही है, तो यमन और सऊदी अरब के बीच की जो ये मुठभेड़ है उसका फ़ायदा उठा करके यमन में अपना बेस जमाने की कोशिश कर रहे हैं और अफगानिस्तान में जमाने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि तालिबान और गवर्नमेंट के बीच में एक लॉन्ग स्टैंडिंग वॉर चल रही है आज से 30 साल पहले से, मतलब 1980 से जो वॉर का टाइम खराब हुआ है, जो वॉर स्टार्ट हुई है ये सिविल वॉर, वो आज तक लाइक अभी तक खत्म नहीं हुई. तो यू कैन सी 30 इयर्स 40 इयर्स आप एक ही बात को यू नो एक्सैजरेट कर रहे हो, उस पर कोई डिसीजन नहीं ले पा रहे, उसको सॉल्व नहीं कर पा रहे, और उसका सबसे बड़ा अगर किसी ने कॉस्ट उठाया है तो वो वहां के सिटीजन्स हैं, वो अफगानिस्तान के लोकल लोग हैं जो कि आधे यूरोप फ्ली कर चुके हैं, आधे ईरान जा चुके हैं, आधे इंडिया आ चुके हैं, आधे यूएसए जाके बस गए. अब अफगानिस्तान काबुल जैसे यू नो काबुल में कोई रहना नहीं चाहता. तो ये सारा कुछ बैकग्राउंड है सारे उसमें. अब तालिबान का क्या इसमें वो रहता है? तालिबान ये कहता है कि ठीक है हम जो है अपनी एक्टिविटीज कम कर देंगे, हम विड्रॉ कर लेंगे, तो हमारी कुछ मांगे हैं, और उनकी मांगे ऑफकोर्स बिल्कुल भी रैशनल नहीं है. सबसे बड़ी मांग तो ये है कि तालिबान वॉन्ट्स कि उनके जो बहुत सारे लोग हैं, उनके जो बहुत सारे यू नो फाइटर्स हैं जो कि यूएसए के जेल्स में बंद है, तो पहले आप उनको रिलीज करिए, हमारे प्रिजनर्स को रिलीज करिए वहां से, तब हम यहां से एक आध डिस्ट्रिक्ट को छोड़ने की बात कर सकते हैं. और तालिबान को लगता है कि देखिए अभी हमारा हमको एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन का टैग दिया हुआ है, ये दिया हुआ है, वो दिया हुआ है, तो हमको जो है थोड़ा सा प्रो सोशल बिहेवियर में भी शो करना चाहिए और ताकि हम पे से टेररिज्म का टैग हट जाए और हमें जो है अफगानिस्तान को रूल करने की यू नो परमिशन दी जाए. तो अभी बहुत सारे यू नो काफी सारे ये रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट की तरह काम करने की कोशिश करते हैं. दैट्स व्हाई देयर आर ऑलवेज टैग्स इन द मीडिया रिगार्डिंग अ गुड तालिबान
एंड अ बैड तालिबान, क्योंकि ये अपने साइड्स और अपने प्रोपोगेंडास चेंज करते रहते हैं. कभी कभी एकदम अच्छे प्रो सोशल बिहेवियर दिखाने लगते हैं, कभी कभी एकदम टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन की तरह काम करने लगते हैं. सब कुछ समझ लीजिए, इतना ज़्यादा ग्राउंड रियलिटी कन्फ्यूज हो चुकी है. इतने सारे लोग आकर के मैटर कन्फ्यूज कर चुके हैं कि 30-30, 40-40 साल हो गए इन सारी वॉर्स को छिड़े हुए, अब तक उसका कोई मिडिल पाथ नहीं निकल पाया. तो वही हम कहते हैं कि फ्री अफगानिस्तान कर दीजिए और अफगानिस्तान को खुद डिसीजंस लेने दीजिए, खुद अपने और अपने यू नो एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप्स के बीच में उनको फाइट करने दीजिए. सपोर्ट करना एक अलग बात है, बट अब इंडियन आर्मी जाकर के वहां बेस बना करके बैठ जाए तो दिस विल फर्दर डिटेरियरेट द एंटायर कंडीशन. तो काफी सारे लोग आज के डेट में यूएसए और नाटो के फोर्सेज जो कि प्रेजेंट है अफगानिस्तान में, उनके प्रेजेंस को क्रिटिसाइज करते हैं. तो ये है पूरा का पूरा अफगानिस्तान का मैप. तो ये सारे आप जो है देख सकते हैं. मिलिटेंट कंट्रोल है डार्क पिंक कलर में, आई मीन रेडिश कलर में. तो ये देख लीजिए आप साउथ अफगानिस्तान जो कि बॉर्डर टच करता है पाकिस्तान से, यहाँ पर इंसर्जेंसी एक्टिविटी ज़्यादा है. और इस वाले पोर्शन में तो आप समझ लीजिए आईएसआईएस ने भी बहुत सारे जो है बॉम्ब ब्लास्ट अभी हाल ही में करे हैं. और जो लो रिस्क एरिया है वो भी ज़्यादातर नॉर्दर्न साइड में है जो कि पाकिस्तान से दूर टेरिटरीज हैं, तो वो फिर भी लाइक लो रिस्क एरियाज हैं. और काबुल आप देख सकते हैं जो कि इस कंट्री का कैपिटल है, वो भी घिरा हुआ है बहुत सारे एक्सट्रीमिस्ट इंसर्जेंट्स एक्टिविटी से. तो देखिए लेट अस सी, लेट अस जस्ट होप. हम होप के अलावा, हम आइडियोलॉजी प्रोवाइड करने के अलावा और पेशेंस के अलावा कुछ नहीं कर सकते. दैट्स व्हाट इंडिया हैज़ बीन टेलिंग, क्योंकि अभी प्रेसिडेंट अफगानिस्तान के गानी साहब इंडिया आए थे, उन्होंने ये सारे कंसर्न्स पे बात करी. तो इंडिया ने फुल उनको सपोर्ट दिया मेंटली फिजिकली, इवन वील बी प्रोवाइडिंग अ लॉट ऑफ हेलीकॉप्टर्स एंड सम आर्मी इक्विपमेंट्स टू देम सो दैट दे कैन ऑल्सो फाइट अगेंस्ट ऑल ऑफ दैट. सो या दैट वॉज द होल केस. एंड प्लस अफगानिस्तान में लाइक बहुत सारे फॉरेन कंट्रीज बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड भी रही हैं, जैसे कि रशिया हो गया बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड था अफगानिस्तान में, क्योंकि अगर आप मैप देखेंगे तो रशिया एक कोल्ड रीजन है. रशिया एक ऐसा कंट्री है जहां पर वो ट्रेड बहुत आसानी से नहीं कर पाता है, क्योंकि आर्कटिक ओशन जो है वो बहुत ज्यादा फ्रोजन रहता है मेजॉरिटी ऑफ द टाइम. और वो फ्रोजन रहने की वजह से वो लोग अपने शिपमेंट्स और अपना ट्रेड एंड कॉमर्स नहीं कर पाते. नीचे मंगोलिया है, चाइनीज अग्रेशन है, पैसिफिक ओशन में भी वो इतना फ्री नेविगेशन एंजॉय नहीं करता. तो वो क्या करता है, अपने वेस्ट बॉर्डर से जो है चीजें फोर्स करने की कोशिश करता है. तभी तो वो ईस्ट यूरोप में बहुत ज्यादा इन्वॉल्व रहा है, सेंट्रल एशियन कंट्रीज में इन्वॉल्व रहा है. अफगानिस्तान पे एक होल्ड पाने की उसने हमेशा कोशिश करी है कि वो अपना ट्रेड एंड कॉमर्स कहीं ना कहीं अपनी इकोनॉमी डेवलप करा पाए, क्योंकि वो एक ऐसे जियोपॉलिटिकल रीजन में है कि वो बहुत ज़्यादा ट्रेड एंड कॉमर्स में डेवलप नहीं कर पाते. दैट्स वाई उन्होंने अपनी डिफेंस सेक्टर इतना स्ट्रॉन्ग करा हुआ है कि कुछ ना कुछ करके पैसे तो कमानी है, चाहे वो डिफेंस आर्म्स एंड एम्यूनिशंस बेच करके हो या फिर स्पेस टेक्नोलॉजी में कोई इनोवेशन करके हो. तो दैट्स व्हाट द आई मीन दिस इज ऑल्सो वन रीजन कि अफगानिस्तान में बहुत कंट्रीज यू नो इंटरेस्टेड रही हैं. तो यहाँ पर नेक्स्ट आर्टिकल, क्योंकि ग्राउंड जीरो है, केस स्टडी आता है. तो यहाँ पर केस स्टडी में आज का मुद्दा है एक ऐसे इंसेक्टिसाइड जो कि हमारी क्रॉप्स को डैमेज कर रही है. इस इंसेक्टिसाइड का नाम है फॉल आर्मी वॉर्म, जिसका बायोलॉजिकल नेम ये है. बायोलॉजिकल नेम याद करने की इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, बट या आप ये याद कर सकते हैं कि ये कहाँ पर पाया गया था, कौन सी क्रॉप को ये डैमेज करता हुआ नज़र आया. तो ये मेज क्रॉप्स इन कर्नाटका की डिस्ट्रिक्ट, साउथ कर्नाटका की डिस्ट्रिक्ट में ये जो है बहुत सारे मेज क्रॉप्स को ख़राब कर रहा है. और ये एक फॉरेन स्पीशी है, ये एक एलियन इंसेक्टिसाइड है जो कि इंडिया में आकर के इसने अपनी कम्युनिटी, अपनी कॉलोनी जमा ली है. और ये एक नेटिव ऑफ अमेरिका है, अमेरिका से हट करके पासपोर्ट बना करके वीज़ा लगा करके भाई साहब इंडिया आ चुके हैं और यहाँ की मेज की जो पूरी फसल है उसको जो है डिस्ट्रॉय करते हुए नज़र आ रहे हैं. और इसका जो है इंक्रीज इतना ज़्यादा हो गया, इन्फ्लुएंस अभी वेस्ट बंगाल और गुजरात में भी बढ़ गया है. तो सिंस कर्नाटका इज़ द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ मेज, तो ये हमारे लिए बहुत कंसर्न है, क्योंकि ये रिस्पॉन्सिबल है टू एक्सपोर्ट अलॉट ऑफ मेज टू द आउटसाइड कंट्रीज. एंड ऑल्सो हमारी कंट्री में मेज प्रोडक्शन में काफ़ी ज़्यादा यू नो ये इन्वेस्ट करते हैं, ये हमारी कंट्री में ये जो है ऐड करते हैं मेज प्रोडक्शन. तो अब वहाँ के अगर मेज क्रॉप्स को ये ऐसा कोई इंसेक्ट ये जो इंसेक्टिसाइड है इसको वो डैमेज कर देगा क्रॉप्स को, तो ऑफ कोर्स दिस विल लीड टू सम इम्बैलेंस इन द डिमांड एंड द सप्लाई ऑफ मेज क्रॉप. तो यहाँ पर कुछ हिस्ट्री में बात अगर करें तो पपाया मेली बग करके 2008 में हमने इंसिडेंट्स देखा कि ये हमारी कंट्री में जो है एक इंसेक्टिव मतलब एक पेस्ट का ये एक आप समझ लीजिए क्या कर सकते हैं अटैक, एक पेस्ट अटैक हो सकता है
और टोमेटो पिनवॉर्म और टूटा एब्सोल्यूटा, ये भी एक टाइप का मॉथ था जो कि अमेरिका से फ्लाई करके ये हमारे कंट्री में आकर के हमारे क्रॉप्स को डैमेज करता है। तो देखिए ये सारी ये इंसिडेंसेस क्यों हमारे लिए इतनी ज़्यादा ट्रबलसम है, क्योंकि ये सारी जो एलियन स्पीशीज़ होती हैं जो ये बाहर की इकोनॉमी से, बाहर के एग्रीकल्चर से उठ करके हमारे कंट्री में आती है, क्योंकि आजकल ग्लोबलाइजेशन का ज़माना है, बहुत सारे प्रोडक्ट्स बाहर की कंट्रीज से इंडिया आते हैं, इंडिया के बहुत सारे प्रोडक्ट्स बाहर की कंट्रीज़ को जाते हैं, तो वहाँ पर क्या होता है एक्सचेंज ऑफ एनवायरमेंट भी होता है, क्योंकि वहाँ के एनवायरमेंट से ये सारी चीज़ें आ रही हैं, तो मे बी वो कंटामिनेटेड शिपमेंट है इंडिया में आ रहा है तो इंडिया के लोकल एनवायरमेंट में मिक्स हो जाएगा। तो दैट्स वाई एलियन स्पीशीज़ को लेकर के एनवायरमेंट और इकोलॉजी बहुत ज़्यादा ओपन नहीं होता, क्योंकि यहाँ की फूड साइकिल अलग है, यहाँ का एनवायरमेंट अलग है। अब एक एलियन स्पीशी आ गया, उस एलियन स्पीशी को खाने वाला कोई नहीं है, जैसे कि फूड साइकिल में होता है ना, ए ईट्स बी, बी ईट्स सी। अब बी तो आ गया, समझ लीजिए एलियन स्पीशी है ये आ गया, बी को खाने वाला ए प्रेजेंट नहीं है, तो क्या होगा, बी की कॉलोनी हमारे कंट्री में, हमारे एनवायरनमेंट में बढ़ जाएगी, और बढ़ जाएगी तो वो सी खाती रहेगी, सी खाती रहेगी, और सी का नंबर कम हो जाएगा, तो ये क्या होगा, एक इम्बैलेंस सा क्रिएट कर देगा पूरी की पूरी इकोलॉजी में, एक जो फूड साइकिल है वहां पर वो पूरी की पूरी डिस्टर्ब हो जाएगी, डिस्टर्ब हो जाएगी, डिस्टर्ब हो जाएगी। तो दैट्स हाउ कुछ तो नेचुरलाइज्ड एलियंस होते हैं जो कि फिर भी एक कॉलोनी और फिर भी एक एनवायरमेंटल बैलेंस मेंटेन कर लेते हैं, बट एक उसमें कैटेगरी होती है इन्वेसिव स्पीशी की, जिनका नंबर इतनी तेज बढ़ता है इकोलॉजी और एनवायरमेंट में, उनको खाने वाला कोई स्पीशी नहीं होता, दैट्स वाई वो डिस्ट्रॉय भी नहीं होते एनवायरमेंट में, और फिर वो ऐसे पेस्ट अटैक का जो है शिकार हो जाते हैं। क्वारंटाइन सिस्टम जिसको हम कहते हैं, ये पूरे सिस्टम को रेगुलेट करने के लिए, ये जो पेस्टिसाइड, इंसेक्टिवोरस और इंसेक्टिसाइड और इन सारी जो चीज़ों के ऊपर ये सब बैन करते हैं, पॉलिसीज बनाते हैं, रेगुलेट करते हैं, तो ये जो पूरा का पूरा सिस्टम है वो रिस्पॉन्सिबल है कि वो एक टाइप का रैंडम इंस्पेक्शन करे शिपिंग पोर्ट्स पे, एयरपोर्ट्स पे और लैंड पोर्ट्स पे, जहाँ पर फॉरेन शिपमेंट्स हमारी कंट्री में आ रहे हैं, सो दैट हम किसी भी टाइप का इन्फेक्शन, किसी भी टाइप का पेस्टिसाइड मॉनिटर कर पाएँ कि हमारे सिस्टम में वो आ ना पाए। तो दैट्स हाउ डायरेक्टरेट ऑफ प्लांट प्रोटेक्शन क्वारंटाइन स्टोरेज विद इट्स, ये जो पूरी ऑर्गेनाइजेशन है ये रिस्पॉन्सिबल है ये पूरा का पूरा सिस्टम मैनेज करने के लिए, और इसका हेडक्वार्टर फरीदाबाद हरियाणा में है। सो दैट्स हाउ इट इज़। तो यहाँ पर फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, जिसको शॉर्ट फॉर्म में FAO भी कहते हैं, जिसका हेडक्वार्टर इटली में है, इसका हेडक्वार्टर इटली में है, और ये ऑर्गेनाइजेशन UN का पार्ट है, और ये बहुत सारे रिसर्च एंड डेवलपमेंट में इन्वॉल्व रहते हैं कि कैसे हम एनवायरमेंटल चेंज को, एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस को कैसे हम इनोवेशंस लेकर आएँ, कि एनवायरमेंट के चेंज के साथ साथ हम एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस इवॉल्व करें, सो दैट हम एक अच्छे लेवल पे एग्रीकल्चर कर पाए और वो एनवायरनमेंट के किसी भी हजार्ड से इम्यून हो, मतलब एनवायरनमेंट चेंज का पार्टनर, जैसे कि आज ड्राउट पड़ रही है, सूखा पड़ रहा है, या पानी नहीं है, या पानी बहुत ज़्यादा है, तो किसी भी एनवायरमेंटल चेंज की वजह से क्रॉप इतनी रेजिस्टेंट हो जाए, क्रॉप्स का हेल्थ इतना अच्छा हो जाए और इंसेक्ट वो फ्री हो जाए, तो ऐसे रिसर्च ये करते रहते हैं कि हम कैसे अपनी एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस आज के चेंजिंग एनवायरमेंट के हिसाब से कर पाएँ। तो ये वाली ऑर्गेनाइजेशन भी बहुत ज़्यादा टाइम से जो है ऐसे इंसेक्ट, ये जो इंसेक्ट्स हैं और ये जो पैरासाइट्स हैं, इंसेक्टिसाइड्स है, इन सारी चीज़ों पे हम कैसे कंट्रोल पा सके। ये सारी जो चीज़ें हैं वो ट्रॉपिकल एंड सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट्स में और अच्छे से उगती हैं, क्योंकि यहाँ पर एक वार्म मॉइस्ट क्लाइमेट मिलता है, ऐसे सारे पेस्टिसाइड्स को ये रिप्रोड्यूस भी काफ़ी ज़्यादा करती हैं। तो यहाँ पर केबिन बैगेज हो गया, या जैसे कि नॉर्मल लोग भी आ रहे हैं, एक समझ लीजिए वहाँ के कंट्री के एक एग्रीकल्चरल कम्युनिटी इंडिया में जो है उड़ करके आ रही है, तो उनके बैग्स में लगे हुए हैं ऐसे पेस्टिसाइड्स, यहाँ आके हमारे कंट्री में, हमारे एनवायरमेंट में वो चीज़ मिक्स हो जाती है, हमारे हवा पानी में वो चीज़ मिक्स हो जाती है, और फिर जाकर के हमारे क्रॉप्स को डैमेज कर सकती है। तो इंडिया हैज़ यू नो ट्रेडिशनली ऑल्सो, ये कहा जा रहा है कि ट्रेडिशनली भी इंडिया इम्यून नहीं थी टू अ लॉट ऑफ इन्वेजिव स्पीशीज, क्योंकि हमारी कंट्री एक ऐसी लैंड रही है हिस्टोरिकली कि जहाँ पर बाहर के बहुत सारे इन्वेडर्स हैं, चाहे वो मुगल्स हो, चाहे वो खिलजी डायनेस्टी हो, चाहे वो यू नो स्लेव डायनेस्टी हो, या फिर कोई भी डायनेस्टी हो जो कि हमारी कंट्री में, या फिर आप समझ लीजिए आर्यन हो, कोई भी, हमारी तो एक हिस्ट्री रही है इन्वेजन की, बहुत सारे लोग हमारी कंट्री में, शुंगा हो गया, या फिर हमारे ये
क्या कहते हैं साकाज हो गए, शुंगाज हो गए, तो ये सारे क्या थे एंशियंट हिस्ट्री में, ये सारे इन्वेडर्स ही थे. तो व्हेन दे यूज टू इन्वेड आर कंट्री, दे यूज टू ऑल्सो ब्रिंग इन देयर होम कंट्रीज एनवायरनमेंट इन आर कंट्री. तो उसकी वजह से हमारी कंट्री कभी भी इम्यून नहीं रही है ऐसी हरकतों से. तो इंडिया का जो क्वारंटाइन सिस्टम है उसमें क्या चेंजेस लाना चाहिए, तो सबसे पहले हमारा जो ऑर्डर है जिसको हम फॉलो करते हैं, प्लांट क्वारंटाइन ऑर्डर, जिसके तहत हम मॉनिटर कर रहे हैं 44 सी पोर्ट्स, 23 एयरपोर्ट्स, 19 लैंड फ्रंटियर स्टेशंस को, बट उसमें रेगुलेशन प्रॉब्लम्स है. अब देखिए, ये जो डायरेक्टरेट है जो कि इन्वॉल्व है इंस्पेक्शन करने के लिए और इन्वेस्टिगेट करने के लिए, पहले तो उनके पास टेक्नोलॉजिकल प्रॉब्लम हो सकती है, पहले तो उनके पास जो है नॉलेज प्रॉब्लम हो सकती है, करप्शन भी इसमें एक रोल प्ले कर सकते हैं. तो वही मैंने आपको कहा, हमारी कंट्री में प्लान्स, पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन, ये सारी गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन रिस्पॉन्सिबल डिपार्टमेंट्स तो बहुत ज़्यादा हैं, बने हुए हैं, पूरा प्लान इंफ्रास्ट्रक्चर बना हुआ है, बट उसको इम्प्लीमेंट जहाँ पर करने की बात आती है ग्राउंड लेवल पे, वहीं ये मात खा जाते हैं. आप समझ लीजिए वहीं सारे जो है सिचुएशन बर्बाद हो जाते हैं, क्योंकि अब आपने जो ऑफिसर्स रखे हुए हैं इंस्पेक्शन के लिए, आधा टाइम उनको रुचि नहीं है, उनको नॉलेज नहीं है, उनके पास टेक्नोलॉजी नहीं है, फिर वो करप्ट भी हैं, फिर इसमें पूरा का पूरा ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी का पूरा सिचुएशन है. तो ये जब ग्राउंड पर आती है इम्प्लीमेंटेशन की बात, वहाँ पर ये सारा का सारा मुद्दा खराब हो जाता है. तो यहाँ पर एक इंसिडेंट और रिमेंबर कर रहे हैं आर्टिकल राइटर, कि हरभजन सिंह और सौरभ गांगुली को भी बहुत बड़ा फाइन पे करना पड़ा था न्यूजीलैंड, क्योंकि वो अपने जूतों में ऐसा कीचड़ ले आए थे इंडिया से, मे बी बारिश हुई होगी मुंबई में, तो कीचड़ उठा के फ्लाइट में बैठ गए, फ्लाइट से जब उतरे और वहाँ पर जो है उनका जब चेकआउट था, उनका जब इमिग्रेशन स्टैंप लग रहा था, तो वहाँ की अथॉरिटी ने उनको क्वेश्चन करा कि आपके सैंड ये जो मड लगा हुआ है जूते में, हमें उसको इंस्पेक्शन करना है, और फिर उन पर यू नो फाइन लगा कि यू नो दिस हैज बीन टर्म्ड एज बीइंग अनहाइजीनिक और इट इज अ पोटेंशियल कैरियर ऑफ अ लॉट ऑफ पेस्ट. तो इतना स्ट्रिंजेंट लॉज है कंट्रीज में, आप समझ लीजिए, हमारे कंट्रीज में कोई भी कैसा भी सामान कितने भी अमाउंट में डब्बा ला रहे हैं, चिद्दा ला रहे हैं, वो ला रहे हैं, ये ला रहे हैं, कहीं से भी आ रहे हैं, मिडिल ईस्ट, वेस्ट एशिया, उसी की वजह से ना बहुत सारी कंटामिनस डिजीजेस भी हमारे कंट्रीज़ में आ जाती है, जैसे स्वाइन फ्लू है, जीका वायरस है, ये सब का भी हमारे यहाँ पे बहुत सारे लोकल वायरसेस हैं हमारी कंट्री में आ जाते हैं, क्योंकि अफ्रीका के बहुत सारे लोग इंडिया आते हैं वर्क करने के लिए, पढ़ने के लिए, और अफ्रीका कॉन्टिनेंट तो वैसे ही बहुत ज़्यादा फेमस है, चाहे वो साउथ अमेरिका हो या अफ्रीका हो, वो एक ग्राउंड है ऑफ अलॉट ऑफ वायरल एंड कंटामिनस डिजीजेस, जैसे कि जीका वायरस भी आप समझ लीजिए वो लैटिन अमेरिका से ही उठ कर के आए, वहाँ पर एक जीका फॉरेस्ट है इसके ऊपर जीका वायरस का नाम रखा गया, क्योंकि उस फॉरेस्ट से ये वायरस निकल के आया है. तो अब हाई टाइम है कि हमें भी ऐसे कोई पॉलिसीज, प्लान ये सब बना लेना चाहिए और ज़्यादा इंस्पेक्शन करना चाहिए, ताकि हम ऐसे हार्मफुल इंसेक्ट्स और पेस्टिसाइड्स को अपनी कंट्री में आने से रोक पाएँ, इंस्पेक्शन और स्ट्रॉन्ग कर पाएँ, ताकि हमारे एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन में कोई प्रॉब्लम ना आए. तो ये एक बिल भी रखा गया, एग्रीकल्चरल बायोसिक्योरिटी बिल, जिसको टेबल करा गया लोकसभा में डिस्कसिंग ऑल दीज इशूज़, और वो एग्रीकल्चरल बायोसेफ्टी अथॉरिटी ऑफ इंडिया भी बनाना चाह रहे हैं, ताकि उनके ऑफिसर्स को वो और पावर दे सके और रेगुलेट कर सके और उनका रोल डिफाइन कर सके ये सारे इश्यूज में डिसीजन मेकिंग लेने के लिए. तो यहां पर न्यूज ये आ रही है फ्रॉम द स्टेट ऑफ ब्यूटिफुल स्टेट ऑफ ओडिशा से, कि यहां पर जो है फ्लड जैसी सिचुएशन आ गई, क्योंकि साइक्लोनिक स्टॉर्म हिट कर गया. व्हेनेवर द मॉनसून इज एक्चुअली विड्रॉइंग, ठीक है, विड्रॉ करता है मॉनसून, और एक अक्टूबर हीट का फिनोमिना भी आता है हमारी कंट्री में, कि अब जो है लो प्रेशर क्रिएट हो गया है, अब एरिया हाई प्रेशर क्रिएट हो गया है हमारे एरिया में, मॉनसून आ चुका है, मॉनसून बारिश कर चुका है, अब हाई प्रेशर एरिया क्रिएट हो गया है, अब विंड आना बंद हो गई है हमारे कंट्री में. तो यहाँ पर जब काफ़ी ज़्यादा ये ऐसी सिचुएशन आ जाती है अक्टूबर हीट, जब मॉनसून रिट्रीट कर रहा होता है, तो वहाँ पर हमारे अरेबियन सी में साइक्लोनिक कंडीशंस पैदा होती हैं. दैट्स वाई अक्टूबर नवंबर के टाइम पर वी डू हैव इंस्टेंसेस कि एक साइक्लोन हिट करता है तमिलनाडु, ओडिशा जैसे कोस्ट पे, और वहां पर बारिश कराता है. तो एक तो आप देख लीजिए, तमिलनाडु जैसी स्टेट को नॉर्मल मॉनसून के टाइम पे भी रेनफॉल मिलती है, फिर जब मॉनसून विड्रॉ कर लेता है उसके बाद ऐसी साइक्लोनिक कंडीशन की वजह से भी तमिलनाडु को बारिश मिलती है. तो तमिलनाडु और जो ये थोड़े ईस्ट कोस्ट के जो स्टेट्स हैं हमारी कंट्री में, वो ऑल राउंड द ईयर रेनफॉल इंजॉय करती है. तो ये सारे कुछ रीजंस हैं. तो यहां पर साइक्लोन का
का नाम रखा गया है दय या दय दाय या दय वट एवर डी ए वाई ई, ठीक है, तो ये नाम रखा गया है इसका, तो या दैट्स व्हाट द कंडीशन है. तो बैकग्राउंड एनालिसिस में आप मुझे, ये कल का ना एक आर्टिकल आया था नीति आयोग के इम्प्लीमेंटेशन एंड प्रोग्राम पे, तो मैंने उसको आर्टिकल को पढ़ा क्योंकि कल फ्राइडे था और विवाद आता है फ्राइडे को, आपको एक क्वेश्चन दे दिया जाता है उस पर आपको फॉर अगेंस्ट और मिडिल पाथ पे ओपिनियन बताना होता है. तो नीति आयोग पे क्वेश्चन, मतलब नीति आयोग पे कल चर्चा हुई थी, तो मैंने उस आर्टिकल को पढ़ा, आई थॉट ऑफ इंक्लूडिंग, बट वो इतना पॉलिटिकली मोटिवेटेड था. कुछ लोग बीजेपी को क्रिटिसाइज कर रहे, कुछ लोग कांग्रेस को यू नो सपोर्ट कर रहे थे कि नहीं प्लानिंग कमीशन काफी अच्छा था. तो हमें ना ऐसे पॉलिटिकल न्यूज और पॉलिटिकल डिस्कशन से वी हैव टू बी इम्यून, एंड दिस इज वन. आपको मैं एक सलाह देती हूँ कि इवन इफ यू बिकम एन आईएएस ऑफिसर, एडमिनिस्ट्रेटर, किसी भी टाइप के आप एडमिनिस्ट्रेशन में काम करें, इट इज ऑलवेज एडवाइजेबल कि आप पॉलिटिकली न्यूट्रल रहें इन योर आंसर राइटिंग एज वेल, इन योर नॉर्मल लाइफ एज अ ब्यूरोक्रेट एज वेल. क्योंकि जितना आप पॉलिटिकली न्यूट्रल रहेंगे, ना ही किसी को फेवर करिए, ना ही किसी को क्रिटिसाइज करिए. हाँ, ग्राउंड रियलिटी से यू नो आपको एक नॉलेज होना चाहिए, आपको एक अवेयरनेस होना चाहिए एज एन अवेयर सिटीजन ऑफ इंडिया, सो दैट आप एक नॉर्मल डिसीजन मेकिंग कर पाए एट द टाइम ऑफ वोट. तो वो आप लाइक नॉर्मल न्यूज चैनल्स फॉलो कर सकते हैं, दे प्रोवाइड यू इमेंस मसाला इन दैट. तो प्राइम टाइम है, डिस्कशन पैनल्स है, तो आप उसको फॉलो कर सकते हैं टू गेन अ लिटिल बिट ऑफ ग्राउंड रियलिटीज और क्या सिचुएशन चल रही है. बट स्टिल एज एन एस्पिरेंट, एज अ ब्यूरोक्रेट, आपको पॉलिटिकली न्यूट्रल होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है. दैट्स वाई मैं चाहती हूँ कि आप यहाँ पर एक टेबल बनाएं, नीति आयोग और प्लानिंग कमीशन के बीच में क्या डिफरेंस है ये आप मुझे बताएंगे, ठीक है. राइट टू सीक कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी के बारे में आप मुझे बताएंगे, कौन से आर्टिकल में ये एनश्राइंड है, सुप्रीम कोर्ट का क्या रोल है इसमें, हाई कोर्ट का क्या रोल है, और कितने टाइप के हमारे कंट्री में रिट होती हैं, ये भी आप मुझे बताएंगे, ठीक है. और ये थर्ड करके एक टेक्नोलॉजी के बारे में आप बताएंगे जो कि यूएसए के पास है, ये क्या है ये आप मुझे बताएंगे. साइक्लोन कैसे फॉर्म होता है, क्या उसका मैग्नीट्यूड होता है, क्या उसका पूरा सिस्टम होता है, ये आप मुझे बताएंगे द कमेंट सेक्शन. ऑल्सो हाउ इट इज़ डिफरेंट फ्रॉम सुनामी, एंड ऑल्सो इफ पॉसिबल आप मुझे बताएंगे हाउ इट इज़ डिफरेंट फ्रॉम टॉर्नेडो. इवन टॉर्नेडो से ये कितने कैसे डिफरेंट है, तो ये आप मुझे बताएंगे इन द कमेंट सेक्शन. तो ये आज आपके वोकैबुलरी वर्ड है डिस्गाइज्ड, गिव समवन और वनसेल्फ अ डिफरेंट अपीयरेंस सो दैट आपकी आइडेंटिटी डिस्क्लोज ना हो पाए, तो भेद बदलना. प्रोटैगोनिस्ट मतलब लीडिंग कैरेक्टर और वन ऑफ द मेजर कैरेक्टर्स इन अ प्ले और फिल्म, मतलब नायक का रोल हमें जो है करना है. मेटामॉर्फोसिंग एंड इंसेक्ट और एम्फीबियन अंडरगो मेटामॉर्फोसिस, मतलब सम चेंज और चेंज इनटू मैच्योरिटी. तो मतलब किसी भी टाइप का रूप का बदलाव करना, मतलब मेटामॉर्फोसिस हो गया आपके साथ. कैजोलिंग पर्सुएट समवन टू डू समथिंग सस्टेन्ड बाय फ्लैटरी, मतलब एकदम रिझा देना, मीठी मीठी बातों में उलझा देना. वोरेशियस वांटिंग और डेवरिंग ग्रेट क्वांटिटीज ऑफ फूड, मतलब पेटू होना. पेनेंस अ क्रिएटिव वर्क एक्सप्रेसिंग और एंथुजियास्टिक प्रेज, मतलब जय गान करना, उसकी इतना एंथुजियास्टिकली आपने उसको प्रेज कर दिया, एकदम सातवें आसमान में उसको चढ़ा दिया है, तो या दैट्स व्हाट इट इज़. मैप प्रैक्टिस के क्वेश्चन में आज है आपका कॉन्टिनेंट अफ्रीका, कंट्री है अल्जीरिया, लोकेट करना है आपको टेल एटलस, सहारन एटलस, ये सारी माउंटेन रेंजेस है, टेडमेट प्लेटो एंड हाई प्लेटो, ये सब आप देखिएगा. ऑल्सो यहाँ पर बहुत ज़्यादा फेमस एटलस माउंटेन्स की पूरी रेंज है और उसी माउंटेन की ये सब रेंजेस है, तो एटलस माउंटेन की आप कंट्रीज देखिएगा कहां पर इसका जो है कहां से स्टार्ट हो रहे हैं, कहां से एंड हो रहे हैं, कहां मर्ज हो रहे हैं, तो इसको थोड़ा सा आप देखिएगा, इसकी ये कैपिटल है. और ये आपका क्वेश्चन है कंट्रीज या कंट्री विच डू नॉट टच बॉर्डर ऑफ द अल्जीरिया, अल्जीरिया कंट्री का, ये इन सारी कंट्रीज में से कौन सी कंट्रीज हैं जो कि अल्जीरिया के साथ बॉर्डर शेयर नहीं करती है, ये आप मुझे बताएंगे इन द कमेंट सेक्शन. टुवर्ड्स द एंड आई विल से स्टे ट्यून्ड टू पेंसिबॉस एजुकेशन फॉर मोर वीडियोज एंड अपडेट्स, एंड डू चेक आउट द लिंक्स इन द डिस्क्रिप्शन. टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना बहुत जरूरी है, मैं ऐसी अनाउंसमेंट्स करती रहती हूँ, इवन इस डिस्कशन का पीडीएफ वीडियो अपलोड करने से पहले मैं अपलोड कर देती, तो टेलीग्राम ग्रुप इज वेरी इंपॉर्टेंट. ग्रुप नहीं आप ज्वाइन कर सकते, टेलीग्राम ऐप आप नहीं यूज कर सकते, कोई भी मजबूरी है तो आप फेसबुक पेज जरूर ज्वाइन करें, ठीक है. वहां पर मैं कोट्स डालती रहती हूँ, वहां पर मैं अनाउंसमेंट्स डालती रहती हूँ, वहां पर इंपॉर्टेंट बहुत सारे अपडेट्स होंगे इन द नियर फ्यूचर. और अभी भी जैसे कल मैं पेपर नहीं दे पाई थी तो वहां पर मैंने अनाउंस कर दिया था, तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. लेट अस ऑल बी अ पार्ट ऑफ द फैमिली, ठीक है, टुगेदरनेस फीलिंग शेयर करो यार, जस्ट ज्वाइन मी देयर एंड आई ऑल्सो यू नो हैव अ बिगर ऑडियंस, मैं उसको और अच्छे से अपडेट करूंगी, तो दैट्स हाउ द एंटायर सिस्टम इज. एंड डू गिव दिस वीडियो बिग थम्स अप सो दैट यू कैन लाइक एनकरेज मी. और ये मेरी गुरु दक्षिणा है आप लोगों से जो कि आप मुझे दे सकते हैं, अपना प्यार एक्सटेंड कर सकते हैं, और मैं आपके प्यार को एंटिसिपेट करती हूँ, इतना ज्यादा प्यार, यू नो, प्यार और इतना ज्यादा एडमायरेशन जो आप मुझे देते हैं, इट इज ऑलवेज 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 एप्रिशिएबल. दिस इज हाउ यू गोइंग टू सब्सक्राइब टू आवर चैनल एंड हिट दैट बेल आइकन सो दैट यू नेवर मिस एन अपडेट फ्रॉम अस. एंड
प्लीज़ शेयर अ वर्ड ऑफ अवेयरनेस आस पास अपने लोगों को जो है और इसके बारे में अवेयरनेस दीजिए. दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट. दिस इज द ईमेल आईडी दैट यू कैन यूज टू कनेक्ट टू मी पर्सनली एंड द कमेंट सेक्शन इफेक्टिवली. थैंक्स अ लॉट फॉर बीइंग अ पेशेंट लिसनर. डू योर बैकग्राउंड एनालिसिस क्वेश्चंस डेली. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. बी हैप्पी, स्टे पॉजिटिव, स्प्रेड लव. दैट्स द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग. साइनिंग ऑफ फ्रॉम पेंसिल बॉक्स एजुकेशन. जय हिंद एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग.